दोस्तों ये आदमी अपने बीबी के साथ कुछ मैजिक करने वाला है, जिसकी वजह से ये आदमी कुछ ऐसा मास्क पहन लेता है और उसके बाद यहाँ पर इसको बहुत ही प्रॉब्लम होता है मास्क पहनने में। लेकिन ऐसे टाइम पे ये आदमी बहुत ही कष्ट करके इस मास्क को पहन लेता है और उसके बाद जिसके वजह से यहाँ पर लास्ट में कुछ ऐसा होने वाला है जिसको देखकर आप सब लोग हैरान हो जाएंगे। और उसके बाद ये आदमी एक नकली हाथ को भी ले लेता है और उसके बाद यहाँ पर ये आदमी ऐसे करके पहनता है जिसकी वजह से किसी को शक भी नहीं होगा। और उसके बाद यहाँ पर इसकी बीवी सो रही होती है और इसको कुछ भी पता नहीं चलता है। लेकिन ऐसे टाइम पे इसकी बीवी नींद टूट जाती है जिसकी वजह से देखते ही शौक